हे गाइस वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मैं अपनी कंपनी ना भाखड़ा डैम जाके आया तो मैं सोचा क्यों ना तुहाडे नाल चैनल शेयर किया जाए, तुहानूं एक्सपीरियंस दस्सिया जाए मेरा किद्दां रहा। तो इस वीडियो में आपां सारी चीज़ां दिखांगे। ब्रेकफास्ट करने लिए सब तो पहले असीं रस्ते ढाबे ते रुके थे। उत्थे हवेली जाना सीगा लेकिन आंदे जावांगे। पहला असीं सवेरे ब्रेकफास्ट करने लिए असीं इत्थे रुके ढाबे ते। ढाबे का नाम हैगा आ रॉयल ढाबा। चलो चलिए। पहाड़ी रास्ता शुरू हो गया है बट इस बार उल्टे नहीं करनी आप। फिर कितना रास्ता है? 8 किलोमीटर आ बचे रहांगे वैसे। हाँ मोड़े देखियो। सो फाइनली असीं भाखड़ा डैम पहुँच गए, लेकिन इस जगह ते जिथे भाखड़ा डैम बनया है उत्थे फोटोग्राफी अलाउ नहीं हैगी। सानू सोल्जर्स ने साफ ही मना करता सीगा कि इत्थे फोटोग्राफी नहीं करनी हैगी। लेकिन कुछ डिस्टेंस से अगे जाके एक बोटिंग पॉइंट बनया हुआ है, उत्थे जाके बोटिंग तुसीं कर सकते हो तो नाल नाल उत्थे तुसीं फोटोग्राफी कर सकते हो। तो इस तो बाद नैक्सट मैं उस बोटिंग डेस्टिनेशन पर चले गया सीगा अपनी टीम के नाल। बोटिंग सिस्टम नहीं जाना ना। हुण चलने जी असी बोटिंग करना। ये जगह हैगी आ गया। रास्ता काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग है। इदा की जगह बनी हुई है, देखो लोगों ने अपने कारोबार सेट किए हुए। चलो
ਚੱਲੀਏ ਅਸੀਂ ਬੋਟਿੰਗ ਕਰਨ ਆਫਿਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਤੇ ਉਹ ਦੇਖੋ ਟੀਮ ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਰਿਸਕੀ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ, ਬਟ ਫਿਲਹਾਲ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਅਸੀਂ ਕਰਕੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਰਸਤਾ ਰਿਸਕੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਕਿੱਦਾਂ ਰਸਤਾ ਹੈ। ਇੱਦਾਂ ਪਹਾੜੀਆਂ ਤੋਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ। This is the view that you will get. बहुत ही खतरनाक है, बहुत चंगा लगे। थैंक यू। बिना छत पे है भाई, बिना छत तो नहीं जाना। नहीं बिना छत तो। ਸੋ ਫਾਈਨਲੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਬੋਟਿੰਗ ਦੀ ਜਰਨੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਲਈ। ਸਹੀ ਗੱਲ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕਾਹਦੀ ਖੋਜ ਕੀਤੀ ਆ? बटे गेट ने आ ਹਾਂ ले यार जब मैंने एक चाहिए ਸੋ ਫਾਈਨਲੀ 1 ਘੰਟੇ ਦੀ ਬੋਟਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕਾਰਨਰ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ।
कलर नीले ले लो।